अंडे के अंदर प्रोटीन कंटेंट बहुत अच्छा होता है। जब हम एग वाइट की बात करते हैं तो वो तो किसी को भी पूछ लो दिल से, प्रोटीन कंटेंट बहुत अच्छा। मोरोवर जब हम येलो पार्ट की बात करते हैं तो उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स अच्छे होते हैं, वो आपकी मसल्स बिल्डिंग के लिए भी हेल्प करते हैं। जिन लोगों को वेट बहुत कम रहता है उनको हम बोलते हैं फुलर एग्स ले सकते हैं। एग येलो आप रिमूव करके एग वाइट लें तो भी आपकी बॉडी के लिए बहुत अच्छा रहता है। ग्रोथ, किसी भी एज में ग्रोथ को इंड्यूस करना है, एनर्जी डालनी है, तो उसके लिए एग बहुत अच्छे हैं। सेक्सुअल हेल्थ की भी मैं बात करूं तो एग वन ऑफ द बेस्ट सप्लीमेंट है। विटामिन